आपको याद होगा लास्ट ईयर एक भारत का ब्रह्मोस मिसाइल पाकिस्तान के ऊपर मिसफायर हुआ था, जिसके कारण भारत को 240 मिलियन यानी 24 करोड़ का नुकसान हुआ था। और इस मिसफायर के बाद 3 एयरफोर्स के ऑफिसर्स को उनकी नौकरी से निकाल दिया गया था। उनमें से एक विंग कमांडर अभिनव शर्मा हैं, जिन्होंने अपने टर्मिनेशन के खिलाफ कोर्ट केस किया है। और उन्हीं की कोर्ट केस की हेयरिंग में ये पता चला कि उस मिसफायर के कारण इंडिया को 24 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ था। आपके इस सब पर क्या विचार हैं? नीचे कमेंट में बताओ। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। साइनिंग ऑफ।